नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल के एक नई वीडियो में। तो दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल सॉरी कि मैं कल वीडियो अपलोड नहीं कर पाया था क्योंकि हमारे घर के पास माइक बज रहा था, बहुत तेज आवाज़ था, तो वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं हो पाती और ऑडियो में आपको नॉइस सुनाया देता है, इसलिए मैंने कल वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं किया क्योंकि अगर आप लोगों को पसंद ही नहीं आएगा तो वो वीडियो बना के फ़ायदा क्या है। तो दोस्तों आज मैं वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए और ये बहुत स्पेशल वीडियो है जिसमें मैं बताऊंगा आप लोगों के पास जो भी डिवाइसेज हैं उन डिवाइसेज में किन किन डिवाइसेज में आप लोगों को एंड्रॉयड पाई का अपडेट मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, एंड्रॉयड पाई यानी कि गूगल का जो भी लेटेस्ट आया है, लेटेस्ट नहीं कहूँगा, लेटेस्ट तो एंड्रॉयड क्यू आ चुका है, लेकिन दोस्तों अभी एंड्रॉयड पाई का जैसे बोलेंगे एंड्रॉयड 9.0 वो किन किन फोन्स में आ रहा है। तो आप लोग इस वीडियो बने रहना, बताऊंगा आप लोगों को कौन कौन से डिवाइसेज में आने वाला है। दोस्तों मेरे पास यहाँ पे 15 डिवाइसेज थे, मेरे पास यहाँ 15 डिवाइसेस की लिस्ट थी, लेकिन इनमें सारे डिवाइसेस का नाम मैं ले नहीं पाऊंगा। इसमें से जैसे मैंने 5 मेन डिवाइसेस जो है उनको शॉर्ट लिस्ट किया है और उनमें से बनाने का चेष्टा की है मैंने। तो अगर आप लोग चाहते हो कि मैं बाकी सारे डिवाइसेस के नाम भी लूँ तो इस वीडियो को पूरा देखो, और अगर आप लोग के डिवाइसेस का नाम अगर इसमें नहीं आया तो नीचे कमेंट करो और उन 15 में से आप लोग एक डिवाइस का नाम भी मैं अलग भी वीडियो बना दूंगा उस पर। तो पहले बात कर लेते हैं इन 5 डिवाइसेस के बारे में। तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखना और वीडियो पसंद आए जरूर लाइक कर देना और चैनल पर नया हो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों लिस्ट में जो पहला स्मार्टफोन है वो है गूगल का। दोस्तों आप लोग ये जो स्मार्टफोन देख रहे हो इन सभी स्मार्टफोन्स में जो है अपडेट आने वाला है। मैं सबका नाम ले लेता हूँ, या फिर ज़्यादातर फोन में अपडेट आ चुका है तो सबका नाम ले लेता हूँ, जिसमें से है पिक्सल 3 और पिक्सल 3 एक्सएल, पिक्सल 2 एक्सएल, पिक्सल और पिक्सल एक्सएल। दोस्तों इसमें से पिक्सल 3 और पिक्सल 3 एक्सएल को ऑलरेडी बॉक्स के जब भी आप खरीदोगे तो ऑलरेडी उसको पाई का अपडेट, एंड्रॉइड पाई का अपडेट मिल चुका है। दोस्तों अगला है लिस्ट में वन प्लस का जो स्मार्टफोन है दोस्तों इन स्मार्टफोन जो आप लोग को दिख रहे हैं स्मार्टफोन में जो है अपडेट आने वाला है या फिर आ चुका है पहले से, जिसका मैं नाम लेता हूँ दोस्तों OnePlus 6 और OnePlus 6T, OnePlus 3, OnePlus 3T, OnePlus 5, OnePlus 5T। इन सभी स्मार्टफोन्स में दोस्तों यहाँ पे OnePlus 6T को ऑलरेडी बॉक्स के साथ ही अगर आप बॉक्स ओपन करोगे तो जिस बॉक्स से निकलते ही फोन में एंड्रॉइड पाई का अपडेट रहेगा और बाकी सारे फोन्स में एंड्रॉइड पाई आने वाला है। और ज्यादातर फोन्स में जो OnePlus 6 में ऑलरेडी एंड्रॉइड पाई दिया जा चुका है और OnePlus 3, OnePlus 3T, OnePlus 5 और OnePlus 5T में एंड्रॉइड पाई का अपडेट जो है प्रॉमिस किया जाएगा कि दिया जाएगा, और अगर नहीं आया अभी तक तो आप लोग में अभी तक आ जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं हमारे प्यारे दुलारे Xiaomi की, जिसका मेरा भी फोन Xiaomi का ही है। तो दोस्तों Xiaomi ने यहाँ पे थोड़ा सा निराश कर दिया हम लोगों को कि ज्यादा स्मार्टफोन्स में यहाँ पे अपडेट नहीं दिया गया है। दोस्तों ये जो स्मार्टफोन आप लोग देख रहे हो जिसमें से है MI A2 जो है यहाँ पे इसको जो है ऑलरेडी अपडेट मिल चुका है, और पोको F1 को बीटा अपडेट मिला है एंड्रॉइड पाई का, और Mi Max 3 को प्रॉमिस किया गया है कि दे दिया जाएगा अगले साल, अगले महीने तक, जनवरी तक दे दिया जाएगा Mi Mix 3 को। तो अब चलिए आगे बात करते हैं। तो अगला है हमारा प्यारा दुलारा सैमसंग। दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे यहाँ पर स्मार्टफोन्स हैं जिनमें अपडेट दिया जाएगा या फिर दिया जा चुका है। तो आप लोग ये लिस्ट ही देख लो, ये लिस्ट में आप लोग देख सकते हो कितना सारे स्मार्टफोन्स हैं, इन सभी को अपडेट, ज़्यादातर फोन्स को अपडेट मिल चुका है पहले से और कुछ फोन्स को मिलने वाला है। तो आप लोग आराम से वीडियो को पॉज करके ये लिस्ट देख लो। अगर आपका फोन इसमें आता है दोस्तों मैं सभी का नाम नहीं ले पाऊंगा, इस वीडियो में बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा वीडियो। इनमें मैं कुछ का नाम लेता हूँ जो है सैमसंग गैलेक्सी नोट 9, सैमसंग गैलेक्सी S9 प्लस, सैमसंग गैलेक्सी S9 और एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा। और दोस्तों अब आगे बात करते हैं। और दोस्तों अगला जो है वो है ऑनर, अगला नहीं ये लास्ट है, ये जो है ऑनर, और ऑनर के इन स्मार्टफोन्स में जो है अपडेट आप लोग को देखने को मिलेगा बहुत ही जल्द। जो है ऑनर 10, ऑनर व्यू 10 और ऑनर प्ले जो है मिल सकता है इन लोगों को, और जो ऑनर मेट है उसको अपडेट मिल सकता है, इस बात के प्रॉमिस किया गया। दोस्तों ये थे कुछ स्मार्टफोन्स जिनके बारे में मैंने बताया आप लोगों को कि इनमें भी एंड्रॉइड पाई का अपडेट आएगा या फिर आ चुका है। तो अगर आप लोग को ये लगता है कि ये लिस्ट छोटी है तो आप लोग मुझे कमेंट करो, और भी कुछ डिवाइसेस हैं इनका नाम मैंने नहीं लिया यहाँ पर, तो ये फेमस डिवाइसेस है इसलिए मैंने इन सभी का नाम लिया है। तो अगर चाहते हो कि मैं उन डिवाइसेस पर वीडियो बनाऊँ आप लोग मुझे कमेंट करो कि भाई उस पर वीडियो बनाओ, तो मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। अगर आप लोग को वीडियो पसंद है जरूर लाइक करना, अब मुझे शेयर भी करना होगा, चैनल पर नया चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना ताकि हर रोज आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए मैं आपसे अगले वीडियो में, थैंक यू सो मच एंड गुड बाय।